ले भाई साहब, शुद्ध तरबूज का जूस है। मार्केट में ऐसा जूस कोई भी नहीं बना सकता। तो फिर तुम कैसे बना लेते हो? हमारे तो तरबूज के अपने खेत हैं। ये स्पेशल तरबूज, इसके ऊपर भी गूदा, नीचे भी गूदा, बीच में जूस है। नारियल पानी की तरह पी के चेक करो। जरा हाँ कर लेते हैं। अरे वाह, इसका तो बहुत अच्छा जगह है और खुशबू भी आ रही है। खुशबू कैसे नहीं आएगी, इसमें फ्लावर की बोतल जो रख दी है मैंने तभी। अरे भाई, खुशबू कैसे नहीं आएगी? स्पेशल तरबूज है, थोड़ा महंगा है, RS 500 का। लेकिन वीडियो देखने से पहले जो हिंदू है कमेंट में जय श्री राम लिख दे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। लास्ट में पुलिस ले जाती है।